फार्म लाइफ बारिंदा में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो ये देखिए फ्री रेंज में हम लोग छोड़ चुके हैं। घास फूस खा रही है मुर्गियाँ। मुर्गे कड़कनाथ से लेके सोनाली, असील क्रॉस एंड असील सभी भी छोड़ चुके हैं, बट बच्चों को नहीं छोड़ा है, उन्हें घर के अंदर ही रख दिया। शाम का वक्त है। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से फील्ड में छोड़ देते हैं हम लोग सुबह शाम, ताकि पेड़ में कम खर्चा हो। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू।